जब ये फुल स्पीड में चलता है तो इसकी आवाज़ जो है बहुत ज़्यादा भयानक हो जाती है। तो देख सकते हैं ये इसका पूरा लैपिंग कर रहा है, तो यहाँ से भी टूट चुका है। अब इसको हम कहीं पे भी इसको यूज कर सकते हैं, तो ये हमारा लैपिंग नहीं करेगा। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा मशीन जो है फुल स्पीड में घूम रही है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास सैमसंग का डिजिटल इन्वर्टर मॉडल का टेक्नोलॉजी वाला वॉशिंग मशीन आया है, और आज हम इस वॉशिंग मशीन को सर्विस करने वाले हैं। सर्विस किस तरीके से करेंगे आपको बताएंगे, साथ में इसके अंदर कुछ प्रॉब्लम है जो कि यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ मैं कि यहाँ पे इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है कि ये बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, लेकिन जब मैंने इसको हिलाकर चेक किया तो ये पूरा अंदर से ये टूट चुका है। तो इसको भी हम चेंज करेंगे। सारा प्रोसेस किस तरीके से होता है इस वीडियो में आप जानेंगे। सबसे पहले मशीन को मैं चला के आपको चेक करवा देता हूँ किस तरीके से ये प्रॉब्लम कर रहा है। यहाँ पे देखिए हमने स्क्रीन पे सेट कर दिया है और यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो ये मशीन हमारा स्टार्ट हो चुका है। कुछ देर के लिए यहाँ पे ड्रेन पंप चालू होता है, उसके बाद ये हमारा ड्रम घूमेगा। दिखने में ऊपर से मशीन बहुत ही अच्छा दिख रहा है, लेकिन इसके अंदर का जो मटेरियल है बहुत ही ज़्यादा गंदा हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं ये मशीन हमारा चल रहा है और किस तरीके से ये हिल रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं। जब ये फुल स्पीड में चलता है तो इसकी आवाज़ जो है बहुत ज़्यादा भयानक हो जाती है। तो चलिए बिना देर किए हम इस प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं और मशीन को सर्विस भी करेंगे और चेक करेंगे इसके अंदर आवाज़ क्यों आता है। तो सारा इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे कुछ स्क्रू हमको खोलने होते हैं, जैसे कि यहाँ पे ये वाला स्क्रू, ये स्क्रू, यहाँ पे ये सारे ढक्कन खोलने पड़ेंगे। इसके लिए हम अपने मशीन का इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पे इसको खोलने के लिए आपको इसको थोड़ा ऊपर पुश करेंगे तो नीचे से यहाँ से आप निकाल सकते हैं आराम से। देख सकते हैं किस तरीके से हमारा ये निकल चुका है। और ये निकालने के बाद हमको इसको ऊपर वाले को इस तरीके से खींचना है, ये भी निकल जाएगा। ये निकलने के बाद यहाँ पे जितने भी सिस्टम देख रहे हैं आप, सबको हमको खोलना पड़ेगा। क्यों खोलना पड़ेगा? क्योंकि सारे मशीन को हमको सर्विस करना है और इसको खोल कर पूरा रिपेयर भी करनी है क्या इसके अंदर प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम यहाँ से निकालेंगे। यहाँ से ये बटन आता है प्लास्टिक, इसको दाबेंगे तो ये हमारा पूरा निकल जाएगा। और यहाँ पे ये चीज़ खास करके ध्यान रखना है आपको, नहीं तो ये टूट जाएगा। यहाँ पे आराम से इसको निकाल देना है और ये वाला सिस्टम जो है इसको छोड़ दें। अब दूसरा स्टेप क्या होता है कि इसको खोलेंगे। यहाँ पे एक रिंग लगी होती है कि यहाँ पे देख सकते हैं हमने ऑलरेडी इसको निकाल दिया है और इसको आराम से खींचेंगे ऊपर की साइड तो ये निकल जाएगा। ये हमारा खुल गया। अब डिस्प्ले की बारी है। यहाँ से आप इसको सारे वायर्स को डिस्कनेक्ट कर दीजिए। रखना है आपको, ये पीसीबी बहुत ज़्यादा संभाल के रखना है। अगर इसमें कोई भी गड़बड़ी होती है तो आपका पूरा मशीन जो है बंद हो जाएगा। और यहाँ से देखिए यहाँ पे स्क्रू लगा है, इसको भी खोल लेंगे और नीचे भी इसको झुका के चेक करेंगे कि यहाँ स्क्रू है कि नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं एक स्क्रू यहाँ है, एक स्क्रू यहाँ है, इसको भी खोल देंगे। अब ये जो हमारा पूरा पैनल जो है बहुत आराम से ये बाहर आ जाएगा। लेकिन पैनल बाहर लाने से पहले हमको ये चीज़ और खोल लेना है, इसको डोर लॉक बोलते हैं। इसको भी खोल लेंगे। इसको ऊपर खींचेंगे तो ये हमारा बाहर आ जाएगा। ये देख सकते हैं पूरा ये बाहर आ चुका है। अब इसको भी हमको संभाल के रख देना है। अब यहाँ पे आप जितने भी सिस्टम देख रहे हैं ये सारे सिस्टम को हमको खोलना पड़ेगा। यहाँ पे भी इसको खोलना पड़ेगा, इसको मतलब सारे सिस्टम को खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो यहाँ पे 13 नंबर टी की मदद से सब खोल लेते हैं, उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं क्या करना है। यहाँ से देख सकते हैं सारे नट खोलने के बाद जो है हमारा ये पूरा डिस्कनेक्ट हो गया। इसको हम साइड में रखेंगे क्योंकि यहाँ पे हमने दो पत्थर को खोल दिया, ये पत्थर को भी खोल दिया है।
अब ये पत्थर को भी हम साइड में रख लेंगे। अब ये जो पूरा मशीन मेरा हल्का हो चुका है, अब यहाँ से हम चाहें तो इसको खोल कर चेक कर सकते हैं। अगर जो देखते हैं यहाँ से अगर जो हमारा खोलने जैसा पॉसिबल होगा तो इसको भी खोल के यहाँ पे हम सर्विस करने वाले हैं। लेकिन यहाँ पे हमारा परफेक्ट सर्विस नहीं होगा, तो यहाँ पे परफेक्ट सर्विस करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये पूरे पोजीशन को बाहर निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये यहाँ पे ये ड्रम निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, ये वायर को डिस्कनेक्ट करना होगा। यहाँ पे हमारा केबल टाई से बांधा हुआ है, इसको हम पहले तोड़ लेंगे। ये डिस्कनेक्ट यहाँ से नहीं करेंगे तो बहुत ज़्यादा लोचा हो जाएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर वायरिंग होता है। और वायरिंग को जो है हमको अगर जो तोड़ दिया तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे इस फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन में कटी हुई वायरिंग नहीं चलती है। अब ये हमारा पूरा वायरिंग जो है छूटा हो गया। अब ये हमारा पूरा निकलने के लिए रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम इसको फटाफट निकाल देते हैं, निकाल के दिखाते हैं किस तरीके से ये निकलता है। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पूरा ये ड्रम जो है वो निकल कर रेडी हो चुका है। अब इसमें क्या करना है, अब यहाँ पे जो सारे नट्स यहाँ पे देख रहे हैं, इसको हमको पूरे को खोलना पड़ेगा। तो चलिए फटाफट इसको खोलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ये जो सारा नट था वो खुल गया है, लेकिन ड्रम यहाँ से उठाएंगे तो ड्रम खुल जाएगा। लेकिन वहाँ से पहले क्या करना है, हमको मोटर को खोल लेना है, क्योंकि मोटर हम तो यहाँ पे पहले बेल्ट को उतारेंगे इस तरीके से। बेल्ट हमारा उतर गया। अब जो है 10 नंबर टी की मदद से ही हम मोटर को खोल देंगे। खाली इसमें 2 ही नट खोलना है, ज़्यादा नहीं खोलना है। और ये सब लॉक के सिस्टम पे आता है, सब अपने आप खुल जाएगा। यहाँ पे देखो ये हमारा पूरा 2 नट खोलने के बाद हमारा पूरा मोटर बाहर आ चुका है। तो ये मोटर को हम साइड में रखते हैं। अभी इसको खोलना बाकी है, लेकिन इसको खोलने से पहले क्या करना है हमको, यहाँ पे ड्रम को खोल लेते हैं। ड्रम यहाँ पे देख सकते हैं कचरा भी है इसके अंदर, और यहाँ पे भी कचरा तो जमा हुआ ही है, लेकिन इतना ज़्यादा कचरा नहीं जमा हुआ है। लेकिन ये यहाँ पे देख सकते हैं इसका पूरा लैपिंग कर रहा है। मतलब हो सकता है यहाँ पे इसका जो स्पाइडर आता है, जिसको आप गियर बॉक्स बोलते हैं, वो टूट गया हो। तो यहाँ पे हमको इसको खोलने के बाद ही हमारा मेन पता लगेगा कि हमारा टूट गया है या फिर बचा है। तो यहाँ पे इसको इस तरीके से घुमा कर ये पूरा खोल लेना है। और यहाँ पे ये पूरा हमारा नट निकल गया है, और इसको स्पाइडर को इस तरीके से निकाल लेंगे। ये भी निकल गया है। अब ये हमारा पूरा देख सकते हैं बाहर आ चुका है। और इसका सील भी अभी देखा जाए तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि इसके अंदर जो वाइट वाला आप देख रहे हैं ग्रीस, ये अभी पूरा प्योर है। अभी ये कहीं पे मतलब गंदा नहीं हुआ है, और इसके अंदर का जो भी एकदम क्लीन है। तो यहाँ पे हमारा ये जो स्पाइडर है, यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ से भी टूट चुका है, यहाँ से भी टूट चुका है, यहाँ से भी टूट चुका है। खाली एक पे ही चल रहा है, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा लैपिंग कर रहा था। तो यहाँ पे हमको स्पाइडर चेंज करना है। तो स्पाइडर चेंज करने से पहले हमको क्या करना है, सारे मटेरियल्स को, ये जो तीनों देख रहे हैं आप, यहाँ पे सारे मटेरियल को धुलाई करना पड़ेगा, तब जाके ये क्लियर होगा। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, यहाँ पे आना नहीं चाहिए पानी सील के अंदर। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, सील को ढककर उसके बाद इसकी धुलाई शुरू करते हैं। क्या काम है, फाइनली काम है हमारा इसको फिटिंग करना। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास पूरा ये नया हब है, जो कि स्पाइडर बोलते हैं। इसको हम इसके अंदर फिक्स करने वाले हैं। यहाँ पे ये खार लग गया है, इसे छूट नहीं रहा था यहाँ पे, तो इसकी वजह से हमने इस पे बहुत नहीं खर्चा किया टाइम। तो अब फाइनल क्या काम है, इसको फिटिंग करना। तो चलिए सबसे पहले फिटिंग करने से पहले हमको इसमें से कुछ थोड़ा प्रॉब्लम आएगा, वो चीज़ें हमको सही कर लेनी है। जैसे कि यहाँ पे और यहाँ पे सारे सिस्टम को इस तरीके से फिट करके इसके ऊपर जो है नट लगा देना है हमको। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा कंप्लीट तरीके से ये फिक्स हो चुका है। अब इसको हम कहीं पे भी इसको यूज कर सकते हैं, तो हमारा लैपिंग नहीं करेगा। तो अब हमारा फाइनली काम क्या है, इसमें फिक्स करना है। यहाँ पे फिक्स करने से पहले क्या है, यहाँ पे हम अच्छी तरीके से इसको साफ कर लेंगे, मेहनत जो है बेकार हो जाएगा। तो यहाँ पे अब टेप को हम निकाल देते हैं।
यहाँ पे देखिए एक बूंद भी पानी इसके अंदर नहीं गया है। और पीछे का भी टेप हमको निकाल देना है। और अब जो ये ड्रम है ना, ये ड्रम को हमको सेम इसी पोजीशन में रख के और इसके ऊपर से इसको डाल देना है। डालने के बाद ये हमारा परफेक्टली वर्क करना स्टार्ट कर दिया है। अब जिस तरीके से हमने इसको खोला था उसी तरीके से हमको इसको फिक्स भी करना है। और पहनाने में आपको खास चीज़ें का ध्यान रखना है। अगर जो आप इसको इस तरीके से पहना देते हैं तो ये कहीं पे भी नहीं बैठेगा। यहाँ पे इसका पॉइंट आपको देखना है और इसका जो यहाँ पे पॉइंट देख रहे हैं आप, ये वाला, ये हीटर का पॉइंट है। हीटर का पॉइंट हमारा ये साइड आएगा और ये हमारा कुछ इस तरीके से बैठ जाएगा। देख सकते हैं चारों तरफ हमारा अच्छी तरीके से बैठ गया है। अब क्या करना है, अब इसको ऊपर हमको स्क्रू को टाइट कर लेना। जितने भी स्क्रू मैंने खोला था यहाँ से सब स्क्रू को टाइट कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हमने चारों तरफ का नट जो है अच्छी तरीके से फिक्स कर दिया है। याद रखना है आपको, एक भी नट ढीला नहीं रहेगा, नहीं तो यहाँ पे क्या है पानी लीकेज का संभावना बन जाता है। अब जो है हम इस वॉशिंग मशीन के ड्रम को पूरा अच्छी तरीके से चला के चेक करते हैं, बिल्कुल कहीं पे भी लैपिंग नहीं होता है और ये हमारा ये जो कहीं से भी हिल नहीं रहा है। हिलने का मेन कारण था कि इसका स्पाइडर आप देख सकते हैं इस तरीके से था, तो यहाँ पे ये जो है पूरी अच्छी तरीके से सड़ गया था। सड़ने का वजह है पानी और सरफ, तो इस तरीके से ये पूरा बेकार हो गया है। अब जो है इसमें क्या मेन चीज़ रह गया, अब मेन चीज़ रह गया इसका मोटर फिटिंग। मोटर फिटिंग चलिए कर लेते हैं, बैठा लेना। ये हमारा मोटर बैठ गया है। अब इसको क्या करना है, इसके ऊपर हमको नट लगाना है। इसका नट पहचानने का बहुत आसान तरीका है, इसका जो ये गरारी होता है बहुत अलग आता है। यहाँ पे हमारा मोटर कंप्लीट तरीके से फिट हो गया है। अब जो है इसके ऊपर बेल्ट भी चढ़ा लेंगे लगे हाथ। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा बेल्ट भी अच्छी तरीके से चढ़ गया और पूरा मस्त वर्क कर रहा है। अब क्या करना है, हमको इस सिस्टम में इसको फिट करना है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इसको फिट करना है। तो यहाँ पे हमने ब्लोअर मार दिया है और यहाँ पे हम इसको फिटिंग करेंगे। तो इसके अंदर हम पहले डालेंगे, डालने से पहले यहाँ पे हम स्प्रिंग को लगा लेंगे। अब इसके अंदर से यहाँ पे इसको डालने से पहले हमको क्या करना है, नीचे का भी हमको जो इसका जंपर होता है उसको भी फिक्स करना है। तो यहाँ पे हमने बैठा दिया है इसको और यहाँ पे इसका बैठाना बाकी है। तो यहाँ पे जंपर भी हमको लगाना पड़ेगा, बिना जंपर के तो हम नहीं लगा सकते इसमें। तो यहाँ पे हम थोड़ा इसको ऊपर उठाएंगे तो ये हमारा जंपर नीचे आ जाएगा। उड़ाओ तो इसको पूरा, हाँ उड़ाओ, रखो रखो रखो। एक हो गया और रखो। तो इस तरीके से हमने इस मशीन को फिट कर दिया है। और फिटिंग करने के बाद क्या है, इसके ऊपर सारे पत्थर वगैरह लगाना पड़ेगा। तो चलिए फटाफट हम इसको लगा लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, अब हमारा मेन तो ये रबर लगा लेना है पहले, नहीं तो रबर हम भूल जाएंगे तो पानी बहुत ज़्यादा लीकेज कर जाएगा इसके अंदर। यहाँ रबर लगाने के बाद जो है अब सबसे पहला प्रोसेस हमारा और क्या रहेगा, इसका ये डब्बा लगाना। क्योंकि ये डब्बा हम पहले इसलिए लगाएंगे, अभी आपको बता देता हूँ ये डब्बा किस लिए लगाएंगे। अगर जो ये डब्बा पहले नहीं लगाते हैं तो ये जो पाइप है हमारा लगाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, अगर जो हम इसके ऊपर पहले पत्थर लगा देते हैं। तो इसलिए पहले हमको इस डब्बे को लगा लेना ज़रूरी है। इसको हम डिटर्जेंट बॉक्स बोलते हैं। यहाँ पे इसको भी लॉक कर दिया। अब जो है अब इसके ऊपर हम पत्थर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे इसको भी पहले हम सेट कर लेंगे। यहाँ पे पत्थर का काम हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं इस पाइप को भी हम लगा लेंगे। तो यहाँ से, क्योंकि यहाँ से भी पानी आता है, जो जेड स्प्रे पानी होता है यहाँ से भी आता है। यहाँ पे कंप्लीट करने के बाद अब यहाँ पे इसका इनलेट पाइप को लगाएंगे, सारे वायरिंग को कंप्लीट करेंगे। यहाँ इनलेट पाइप लग गया और इसका हम नट को टाइट करेंगे। यहाँ पे इसको अच्छी तरीके से फिक्स करना है, याद रखना है। पे ऊपर ये हमारा सारा बॉक्स जो है वो फिटिंग हो गया है और यहाँ पे मोटर की वायरिंग बची है, तो मोटर की वायरिंग को भी हम करेंगे। यहाँ पे जिस तरीके से हमने सारे वायरिंग को खोला था उसी तरीके से यहाँ पे सारे सॉकेट को लगा देना है।
सारा सॉकेट हमारा लग गया। लेकिन यहाँ पे हमारा ये यहाँ पे हमको इसमें जो बांधा हुआ था इसको हम अच्छी तरीके से बांध लेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा वायरिंग कंप्लीट हो गया है। अब इसमें बहुत कुछ नहीं बचा है। अब यहाँ बचा है तो इसका पाइप जो बचा हुआ है, इसके पाइप के ऊपर हम एक क्लैंप लगाएंगे और इसको नीचे फिक्स कर देंगे। यहाँ पे सारा काम ओके हो चुका है और अब बाकी बात बचा है इसका बॉडी। इस बॉडी को भी फिटिंग करने से पहले हमको एक चीज़ का खास लॉक जो है लगा लेना अनिवार्य है। इसको सबसे पहले लगा लेना है। अगर जो इसको भूल जाओगे तो फिर से पूरे मशीन को खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये डोर लॉक हमारा फिक्स हो गया है। अब क्या है, सिंपल सा इसको उठाकर आपको यहाँ पे हैंग करना होता है इस तरीके से। अब ये पूरा हमारा मशीन जो है अटक गया है। अब यहाँ पे सब स्क्रू खाली कसना बाकी है। अब वो स्क्रू कस के हमारा मशीन जो है वो रेडी हो जाएगा चलने के लिए। तो चलिए फटाफट इसको भी टाइट कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसका ये भी हमको फिटिंग करना है, ये थोड़ा बाद में करेंगे। पहले जो है इसका सारा कंप्लीट कर लेते हैं। और अब हमारा मेन पार्ट्स क्या रह जाता है, इसका ये रह जाता है पीसीबी। पीसीबी को भी हम कोई तकलीफ वाला काम नहीं होता है। यहाँ पे इसका सॉकेट अंदर डालेंगे और जहाँ पे जैसा सॉकेट था वो उसी हिसाब से यहाँ पे लगा देंगे हम। अब यहाँ पे हमारा पूरा पीसीबी जो है चलने के लिए रेडी हो गया है। और इसका जो कनेक्शन है ये यहाँ पे आएगा। इसका कनेक्शन यहाँ पे हो गया और ये रेडी। अब चलिए इसको फिट करके चालू करके चेक करते हैं। चालू करके चेक करने से पहले एक चीज़ और आपको ध्यान देना है, इसका जो गैसकिट है ये यहाँ पे इसको फिक्स करना है। यहाँ पे ये लगाने के बाद इसको स्प्रिंग को इस तरीके से इस पर चढ़ाना है। तो अभी स्प्रिंग चढ़ा के मैं आपको बता देता हूँ कि अब इसमें चेक करने का खाली रह गया है। उसके बाद हम चेकिंग करेंगे। सबसे पहले चेकिंग ही कर लेते हैं क्योंकि अब हमारा सारा प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो गया है। हम इसको ऑन करते हैं, यहाँ से ऑन करते हैं। अभी भी हमारा ये स्पिन मोड पे है। इसको स्टार्ट करते हैं और इसकी स्पीड अभी हम चेक करेंगे कितने स्पीड में घूम रही है, आवाज़ कर रही है या नहीं कर रही। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा मशीन जो है फुल स्पीड में घूम रही है, लेकिन यहाँ पे नॉइस है बिल्कुल भी नहीं है। पीछे से आपको दिखा देता हूँ। और मशीन जो वाइब्रेट होता था वो भी नहीं हो रहा है। इसका पीछे का स्पीड देखिए कितनी स्पीड में ये घूम रहा है। और यहाँ पे हमारा मशीन जो है पूरी अच्छी तरीके से कंप्लीट हो जाती है। तो यहाँ पे दोस्तों और कोई आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए और कोई इसके बारे में जानकारी चाहिए तो आप हमको कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर से दे दूंगा। तो यहाँ पे हमारा मशीन का काम जो है पूरी तरीके से पूरा हो जाता है दोस्तों। तो यहाँ पे हम बाकी अब ये ऊपर का कवर लगाना बाकी रह जाता है। तो यहाँ पे कवर लगाने का मैं क्या वीडियो बनाऊँ, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो चुका है। तो यहाँ पे हमारा सारा प्रोसेस जो कंप्लीट हो गया है और अब ये पूरा मशीन चलने के लिए रेडी है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए।